वेलकम एवरीवन टू माय चैनल, दिस इज प्रेम कुमार। आज हमारे साथ स्क्रीन पे हैं उमेर। उमेर हैज काइंडली गिवन अस सम टाइम के यार हमें यूएस के हिसाब से बताएं कि क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या स्कोप है आपके लिए सीए सीसीए और भी प्रोफेशनल्स, वीजा का क्या सीन है, आपकी अपॉर्चुनिटीज किस तरह की हैं। सो वी आर गोइंग टू टच ऑन ऑल ऑफ देम। सो आई वुड लाइक टू थैंक यू अगेन एंड आई विल आस्क फॉर योर इंट्रोडक्शन प्लीज। थैंक यू प्रेम। आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस माय सेल्फ। आई स्टार्टेड माय जर्नी फ्रॉम EY Karachi. I've been there like for 3 years. Then I moved to a small secondment for 3 months in EY Bahamas. Later then I moved to PwC Bahamas. In that secondment period, I got a job there. So just, you know, I moved in there. I spent like 2.5 years there. And after that, I like really wanted to switch. And that's the main thing in my life that I need to decide. Ki ab kahan karna hai, ab kya jana hai. So I have two opportunities at that time. I have like a UK, and out of nowhere, I never thought of it, US. And US may be New York. To be honest, I never thought it. I think koi bhi Pakistani or Indian or koi bhi Asian log honge, you know, it's hard for them to think for US. They would prefer UK or, you know, like Dubai ho gaya, Middle East ho gaya. So I have like two opportunities, UK or US. And funny part is ki obviously UK ko sabne cover kiya hua, sab cheezein hoti hain. For US, I really also don't know ki yaar kaise main wahan jaun. Basically, I mean, I ended up working in New York eventually. UK ko maine decline kiya, or there are like several reasons about that. Like, and yeah, so I ended up now in PwC New York. Yeah, we will definitely cover a lot of areas around that. Kaise, kya, kyun, kis liye, everything we will be covering. Before questions, I just want to highlight to everybody jo dekh raha hai, the aim of this series, jo ke basically abhi US related, and then I've got a lot of videos on UAE, UK, plan is Canada, Australia, and probably covering every country in the world. Jahan pe hum log baithe hue hain over time. Awesome. So, and this is the most loved series. So, maine apne channel pe dekhi hai, everybody just loves this series. And if you haven't watched other videos, definitely watch them. It's just career podcast. Just find them. Okay, let's move into questions. So basic question is only one, basically. So how you went to US, basically? Because jab hum banda koi aata hai, hamara CACCA P4 ka top 10 ka experience liya hai, they feel like UAE is the easiest choice. You know, aapne apply kiya, you found a lot of people, companies mein, industry mein, firms mein. UK is the second easiest, I would say. Abhi to har koi har hafte ek banda uth ke aata hai yahan pe easily. I literally know everybody. Jo mere do saal juniors hain, wo bhi yahan pe baithe hue hain. Exactly. Very easy. US ka bolte hain, to usne bolte hain, masle hain, CPA hai, BCom hai, ye hai, wo hai. So I really want to know ke how did it work out? Kaise opportunity aayi and then how it worked? Yaar, haan. So I was like, ab scene kya hai ki wohi main tumhe bata raha tha ki मुझे भी नहीं था, आई एम विद द सेम क्लास की जो यूके जाएगी, यूएस का कभी नहीं सोचा था, सेम शिट के यार मसले हैं यार, सीपी है यार, दोबारा से नहीं पढ़ना, इतना पढ़ लिया, आई एम बाय द वे जस्ट एन ACCA एंड लाइक आई हैव अ बीकॉम एंड आई हैव अ ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स एज वेल, लेकिन ये के सेम चीज थी मेरी भी, मैं ये था कि यार यूएस तो नहीं हो सकता, ये सेम इशूज थे जो मैं समझता हूँ कि सबके थे। तो हुआ ये कि अल्टीमेटली मेरे साथ ऐसा सीन हुआ कि मुझे वीजे का पता लगा, तो आई अप्लाइड कि यार चलो देखते हैं। और उस वीजे की रिक्वायरमेंट बेसिक्स ही है कि 3 साल आपने अगर एक फर्म में काम कर लिया हो, तो वो वीजा कहता है कि यार एक साल के, मतलब अगर आपने 3 साल के अंदर 1 साल पहले काम किया हुआ हो किसी फर्म में, तो आप उस फर्म के अंदर जा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, इफ यू वर्क इन पीडब्ल्यूसी इन बिफोर थ्री ईयर्स, 1 साल आपने काम पीडब्ल्यूसी में किया हुआ है, तो आप L1 के थ्रू आप आ सकते हो। एक तो ये बेसिक रिक्वायरमेंट है कि वीजे के लिए एप्लीकेबल होते हो आप, लेकिन आप किसी और फर्म शिफ्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, आई कैन नॉट गो टू डेलॉयट, KPMG या EY, मैं PwC जा सकता था, ठीक है। तो एक ये चीज थी। सेकंड ये हुआ कि फिर मुझे हुआ CPA। अच्छा, PwC का थोड़ा सा ऐसा है, और आई थिंक दूसरी फर्म्स का होगा, अगर आप, अब इनमें दो प्रोसेस होते हैं रिक्रूटमेंट के, एक होता है कि आप ग्लोबल मोबिलिटी के थ्रू आ जाओ, और एक होता है कि आप क्या कहते हैं वैसे आ जाओ कि आपको रिक्रूटर हायर कर ले। तो उस प्रोसेस में अब जैसे मेरा सिचुएशन ऐसी हो गई है कि उन्होंने मुझसे पूछा कि 120 आवर्स क्रेडिट आवर्स जो CPA के होते हैं, वो आप कैसे मतलब करोगे या क्या करोगे। तो मैंने बोला कि भाई मैं नाज़बा की इवैल्यूएशन करवा रहा हूँ, क्योंकि मैंने करवाई। अब नाज़बा की इवैल्यूएशन के लिए पूरा अगर एक वो है, तो वो भी एक पूरा प्रोसेस है कि अगर आई मीन इफ यू वांट मी टू कवर दैट वर्ड आई कुड डू दैट, लेकिन जैसा तुम बोलो।
लेकिन या ये आई थिंक कि वन थिंग वी प्रॉब्ली नीड टू हाईलाइट कि हमारा डिफरेंट यूनिवर्सिटीज का बैचलर्स वगैरह भी होता है या हमारा एसीसीए है, तो डज ईच क्वालिफिकेशन होल्ड दिस काइंड ऑफ सेम स्टेटस, उतने क्रेडिट आवर्स या डिफर फ्रॉम यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी जब वहां पे अच्छा एवेल्यूएशन की ऐसा जाती है, है? यूएस के अंदर स्टेट्स हैं, हर स्टेट्स का अपना हिसाब किताब है। तो मैं न्यूयॉर्क की बात करूँ, न्यूयॉर्क ना बीकॉम मानता है, न्यूयॉर्क ना एसीसीए मानता है, न्यूयॉर्क ना सीए मानता है, आई स्वेयर। सो मुझे लिटरली 20 क्रेडिट आवर्स दिए थे इन्होंने फॉर माई एसीसीए, फॉर माई ऑक्सफोर्ड ग्रुप्स। ऑक्सफोर्ड ग्रुप्स को उन्होंने कहा ये तुमने डायरेक्टली इवेल्युएट करके वहां से लिए, तो 20 पॉइंट्स, जस्ट 20 क्रेडिट आवर्स। फॉर बीकॉम दे गिव यू 60, लेकिन ऑब्वियसली अगर आप बीकॉम के साथ आपका एमकॉम भी होता तो न्यूयॉर्क आपको तकरीबन मास्टर्स पे 120 दे देती है। लेकिन लिटरली सिर्फ कराची यूनिवर्सिटी की डिग्री या कोई ऐसी डिग्री है जो कि इन उन जगहों के हम सोचते भी नहीं थे कि अब यार क्या ये कर लिया ना, उनकी डिग्री पे न्यूयॉर्क। बट मैंने क्या किया कि मैं कैलिफोर्निया गया। कैलिफोर्निया के अंदर अगर आप एसीसीए हो, आप सीए हो और आपके पास बीकॉम है, अगर आपके पास ये तीनों मिक्स हैं तो आपको 120 क्रेडिट आवर्स मिल जाएंगे कि आप सीपीए के अंदर बैठ सकते हो। ठीक है, ये एक प्रोसेस है कैलिफोर्निया के अंदर। और आई थिंक मुझे और दूसरी स्टेट्स का नहीं पता, लेकिन कैलिफोर्निया और न्यूयॉर्क का ये फर्क है, न्यूयॉर्क नहीं मानता किसी भी चीज को। अब मेरे साथ ये हुआ कि मैंने उनको बोला कि मैं करवा लूंगा इवेल्यूएशन, और इवेंचुअली मैंने उनको ये भी बात, मतलब मैंने ऑब्वियसली यार इन लोग का यहाँ पे ऐसा है कि आप डिस्कस करो ना ईमेल में तो हो जाएगा, बट लोग क्या करते हैं कि यार नहीं है तो वो कर लिया। आप काउंटर ऑफर करो, आप काउंटर बात करो, जो कि मैंने की। मैंने बोला मैं अगर मेरे पास 3 साल का टाइम है, मैं सीपीए करना है, आई विल डू दैट फ्रॉम फ्रॉम कैलिफोर्निया एंड देन आई विल रीच आउट। लेकिन ये था कि ग्लोबल मोबिलिटी के अंदर ये प्रोग्राम होता है कि मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है ऐसी फॉर पीडब्ल्यूसी। मुझे अब दूसरी फर्म का नहीं पता कि वो मुझे दे आर गोइंग टू बी, आई एम गोइंग टू बी अ मैनेजर इन लाइक कपल ऑफ मंथ्स। तो ऐसा है कि मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है कि मैं, मेरा एसीसीए के यहाँ पे मुझे वो मैनेजर प्रमोट कर रहे हैं। इवन आई नो इन केपीएमजी एज वेल एक सीनियर मैनेजर भी है, बस सीट नहीं एंड शी गॉट प्रमोटेड। तो सीपीए इतनी बड़ी चीज है नहीं जितना वो किया हुआ है, क्योंकि बंदे चाहिए तो बहुत तरीके से इस तरीके से कंसल्ट नहीं करना। आपको ईमेल के थ्रू बताना पड़ेगा कि यार इवैल्यूएशन चल रही है, मैं कर रहा हूँ और आप मेरा इंटरव्यू स्टार्ट करें। ठीक है, तो वंस यू हैव द इंटरव्यू और उसके बाद तो फिर आप आराम से उसको जो है मूव कर जाते हो। इंटरव्यू के भी मतलब इतना टेक्निकल नहीं पूछते, जस्ट आपकी फर्म की वैल्यूज पे रखते हैं और दैट्स इट, जहाँ तक मुझे पता है सारी फर्म्स का। तो ये बना इस तरीके से, मैं मतलब फिर मैंने वो वैल्यूएशन का दिया। इवन तो मैंने अभी वैल्यूएशन कराई है कुछ टाइम पहले, सही है, और वो भी कैलिफोर्निया की, न्यूयॉर्क की कराई थी तो मेरा वो नहीं था। और इवेंचुअली फिर आई एंडेड अप हियर ऑब्वियसली। तो एक चीज ये बात थी इसके तो अंदर भी। करंटली यू आर स्टिल ACCA प्लस बैचलर्स एंड या एसीसीए, बीकॉम एंड ऑक्सफोर्ड ब्रूक्स। या एंड यू विल डू CPA करना पड़ेगा इन द लॉन्ग रन. अब मुझे यहाँ पे अभी जैसे मैंने एचआर से पूछा, तो अगर मैं ग्लोबल मोबिलिटी के थ्रू आ रहा हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे जो दोस्त वगैरह हैं जो मिडिल ईस्ट में है, पीडब्ल्यूसी से आना चाह रहे हैं, तो अगर वो ग्लोबल मोबिलिटी के थ्रू आते हैं तो उन्हें नहीं रिक्वायरमेंट सीपीए की प्रमोशंस के लिए, समझ रहे हो। तो मुझे एचआर में रिक्वायरमेंट नहीं है कि टू बिकम अ मैनेजर मुझे सीपीए करना है, लेकिन ऑब्वियसली इवेंचुअली आप यहाँ रह रहे हो तो यार करना तो पड़ेगा, बस वो वाली बात। डेफिनेटली लेकिन डेफिनेटली आपके करियर के अंदर ना, करियर के अंदर वो नहीं आ रही, हिंड्रेंस नहीं आ रही फॉर योर प्रमोशन एंड स्टफ भी ड्यू टू सीपीए। दैट्स फाइन. या अगर आप बाद में यहीं पे हो तो देन ऑफ कोर्स इफ यू वांट टू मूव डिफरेंट प्लेसेस दे विल प्रेफर CPA अगेंस्ट ACCA विदाउट एनी डाउट. That's true, that's true. इंडस्ट्री के अंदर भी यहाँ पर मैंने देखा है लोगों को कि दे डोंट हैव सीपीए बट दे आर वर्किंग। टू बी ऑनेस्ट बिकॉज ऑफ दिस ग्रेट रेजिग्नेशन ना, इतनी अपॉर्चुनिटीज हैं, दे आर जस्ट एक्सेप्टिंग कोई भी प्रोफेशनल बॉडी। यार तुझे आता है ना ऑडिट करना, तू आ जा, यू नो लिटरली Sure. ये वाला सीन। I know, अब ज्यादा sure. लोग एक्सप्लोर नहीं करते उस मार्केट को, जैसे कि मैंने भी नहीं किया, तो ये वाली बात है। And the phrase here in UK is, if you're breathing, just come here. अब आ जाओ एग्जैक्टली, बस. कोई नहीं लिटरली आई पूछता. आई आई वाज सीइंग दिस स्टेटसेस ऑफ माय जूनियर्स एंड दे वर लाइक ओ ये भी यूके, ओ ये भी यूके, लाइक यार वाह भाई। It's too much right now here. It's fine then. All right, so states wise differs and the opportunities of course you have to apply at different places. It's not like आपने US wide apply कर लिया and then it's again state wise and yeah if you get the opportunity then it's good. And just to focus again, it's the ICT visa basically H-L1 I guess as you mentioned. So Visa, yeah. that's the most easiest visa I would guess. जो इस That's the only way for accountants to come in UK, US. Alright, so anybody जो हमारे पास है कहीं से भी आ रहा है उसी कंपनी में, well, let's not talk about firms. It's most of, अगर आपकी वही ग्लोबल कंपनी है, ग्लोबल फर्म है, Exactly. दो डिफरेंट Yep. ब्रांचेस, यू कैन गो ओवर देयर इफ दे Go over हायर there. यू. सेम इज द Yeah. केस विद डिफरेंट मल्टीनेशनल्स, लेट्स से
That's true. That is right. It's not the fun. Yeah, for example, if he's working in Unilever, they could easily move to US Unilever. Yeah. Yeah, कोई भी कुल बिलीव है. Yeah, it's the best way. तो अच्छा इस पे बात करेंगे अभी little about restrictions on this visa. एक तो हमने बात की पहले कि यार you can't switch firms, you have to be out there unless you get your green card basically. Is there anything else you are very much restricted जो कोई? यार ऐसा है कि देखो L1 के अंदर दो कैटेगरीज हैं L1A एंड L1P. ठीक है, L1A ये होता है कि वो मैनेजर्स को मिलता है या कोई ऐसी पोजीशन आपकी हो कि वो मैनेजरियल पोजीशन पे. लेकिन मैं एज अ सीनियर थ्री गया, लेकिन आई टॉक्ड अबाउट दैट, आई वाज लाइक आई एम लुकिंग फॉर L1A बिकॉज़ आई एम गोना मैनेज पीपल. तो उन्होंने मुझे L1A इशू किया. L1B क्या होता है कि वो सीनियर पोजीशन पे मिलता है जिसमें आप किसी के अंडर काम कर रहे होते हो, स्पेशलाइज्ड होते हो किसी के अंडर काम कर रहे होते हो. L1A होता है कि वो मैनेजरियल होता है. अब L1B और L1B का जो मेन मसला है ना, वो ये होता है कि आपको जब ग्रीन कार्ड की तरफ मूव करना होता है ना, तो L1A जो है ना आपको ज्यादा इजिली मूव करवा देता है. L1B के लिए दे हैव लाइक सर्टेन क्राइटेरियाज, आपको फिर L1A पे शिफ्ट करते हैं, फिर एक साल आपको उस पे रखते हैं, एंड देन दे एक्चुअली मूव यू टू ग्रीन कार्ड. फर्म्स की पॉलिसी यहाँ पर यह है, एक साल के अंदर फॉर L1A वीजाज या L1 वीजाज यू कुड से, एक साल के अंदर फर्म आपकी ग्रीन कार्ड अप्लाई कर देती है. ओके, अगर आप अगर सेकंड कैटेगरी में हो तो लॉन्गर रूट फॉर यू बेसिकली, आप उस फर्स्ट कैटेगरी तक पहुंचो बेसिकली. फर्म टेक्स मोर टाइम इन योर केस अगर आप दूसरी कैटेगरी के अंदर हो. हाँ, अगर आप L1B पे हो तो मतलब एक साल में कर देते हैं वो आपका, लेकिन वो फर्म ही करती है. मतलब फॉर एग्जांपल आप इफ यू आर L1A और L1B, लेकिन ये मतलब मैं ऐसे बात कर रहा हूँ कि यार यूजुअली क्या होता है, लेकिन अगर फर्म में L1A L1B पे हो, एक साल के बाद फर्म आपका ग्रीन कार्ड के लिए प्रोसेस स्टार्ट कर देती है फॉर परमानेंट रेजिडेंस. So as long as you're working good in the firm, सही काम कर रहे हो. यार actually you're bound right? You're bound by the firm. You can't move. You can't. यार ये तो है. मैं बताऊँ, it's been 4 months और इतना सब कुछ manageable है ना यार, इतना सब कुछ timeline, इतना सब कुछ rule based है ना कि मैं उससे निकल ही नहीं सकता. होता ना कि यार कहीं ठंड मचा ली, काम नहीं किया. मतलब मैं उस टाइम का बंदा था कि I'm chill all the time. लेकिन इतना कनेक्टेड रखा हुआ है ना हर चीज में, मीटिंग्स, चीजें, मामले, आप निकल ही नहीं सकते. ठीक है, और अगर आप थोड़े से भी रिस्पॉन्सिबल, यू हैव टू, मतलब आपको करना पड़ेगा. इवेंचुअली ऐसा नहीं है, आई थिंक मैं समझता हूँ पीपल लोग अच्छे हैं यहाँ पे, सपोर्टिव है काफी, तो बहुत डिफरेंट थोड़ा कल्चर है. लेकिन हाँ, लेकिन ये कि इनका जो HR है, इनका जो पूरा दूसरा है, वो इंटायरली डिफरेंट टीम है. अप्रूवल्स बेशक आपके पार्टनर्स के पास से आएंगे, लेकिन इंटायरली डिफरेंट टीम है जो ये सब देख रही होती है. इसका कोई ताल्लुक आपकी इंगेजमेंट टीम से नहीं होता. No, I think that's we will touch on this part, work life and stuff, later in this video. So I think let's talk about opportunities in US and especially in New York. You are here, so you. ऐसे हमने बात की पहले ही, क्या ग्रेट रेजिग्नेशन का जो टाइम चला था, तो चल रहा है जो बेसिकली everybody just want to go and opportunities हैं. लेकिन हमारे लोग कितने, what do you think कि ज़्यादा turnover है हमारे वहाँ से लोग आते हैं या पाकिस्तान में अमेरिका भाई वैसे भी बैरूनी साजिश है, कोई मसले की बात नहीं है. यहाँ से साजिश हो रही है वहां पे, तो अमेरिका का तो एक वैसे भी एक टाबू है हमारे दिमागों में. मेरे भी अंदर भी था, टू बी ऑनेस्ट, मैं कोई यहाँ पे ऐसे नहीं कि मैंने सोचा था मैं अमेरिका जाऊंगा. It's very miraculous कि I get to know things before I'm applying to here. तो क्या कहते हैं आपका, opportunities बहुत ज़्यादा है मेरे section के अंदर. I am in insurance right now, trust solutions का. तो literally कोई भी नहीं है पाकिस्तानी. एक लड़की मैं जानता हूँ जो अभी आई है, I think वो directly पाकिस्तान से आई है. So probably दो होंगे, ठीक है, जिससे मेरे तक मिला नहीं हूँ. I think वो बिल्कुल अभी आई है. तो लोग नहीं है, even Indians नहीं है. सोचो, इवन ज्यादा गोरे इसलिए कि किसी को इस चीज का पता ही नहीं है कि किस तरीके से आना है, किस तरीके से अप्लाई करना. एक्चुअली होता ही है कि व्हेन यू आर गाइस आर अप्लाइंग ना, तो जो तुम्हारी स्पेसिफिक तुम्हारी वो है ना इंडस्ट्री है, फॉर एग्जांपल इफ यू वर्क इन इंश्योरेंस और बैंक, तो सिर्फ उसी नीश पे रहो. भले हर अलग उस जगह अप्लाई कर लो, लेकिन उसी जगह पे रहो. ठीक है, सिमिलरली द वे यू फिल अप योर एप्लीकेशन, फॉर एग्जाम्पल अब वीजे का पूछते हैं, आई मीन इवन इफ यू हैव बी1 वीजा ना, बी1 बी2 वीजा अगर आपका विजिट है, जस्ट पुट इट देयर दैट यू हैव अ वीजा. ठीक है, तो उससे क्या होता है, ऑटोमेटिकली आपकी प्रोफाइल ऊपर हो जाती है. इवन इफ यू से इफ यू डू डोंट हैव वीजा, यू डोंट हैव, यू आर नॉट क्वालिफाइड टू वर्क इन यूएस, आप उस पर क्लिक कर देते हो,
तो इवेंचुअली आप नीचे आ जाते हो, इवन तो आपकी प्रोफाइल बिल्कुल मैच करती है। तो ये थोड़ा सा एल्गोरिथम्स हैं जो हम लोग एप्लीकेशन अप्लाई करते हुए नहीं देख रहे होते, आई वुड से। तो उस पर अगर आप फोकस करो ना कि यार हाँ इंश्योरेंस या वीजा है, ठीक है, B1 B2 ही है, C1 ही है, तो that's what I did, and eventually वो profile बहुत ऊपर चली गई थी, मतलब मैंने क्या क्या लिखा था, लेकिन ये कि और क्या कहते थे बोलेगा अभी तुम्हारा तो फटाफट इंटरव्यू होना चाहिए, ठीक है। एक हमारे पास जो इशू है ना, आई थिंक अभी काफी बेहतर हो गया, पहले लोग हर जगह, वेल लिटिल वर्ड्स में बोले फैलना, बेसिकली वी कीप टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स, ये भी करना है, वो भी करना है, वो भी करना है, एंड द वर्ल्ड इज जस्ट मूविंग टुवर्ड्स स्पेशलाइजेशन, हर चीज में आपका अलग अलग डिपार्टमेंट बने हुए हैं, तो यू जस्ट डोंट वांट टू बी ऑलराउंडर नाउ, यू जस्ट बी वेरी स्पेसिफिक। अब हर चीज के अंदर इतनी ज्यादा डेटा आ गया है, इतनी ज्यादा एनालिसिस हो गई है, यू जस्ट कांट कवर एवरीथिंग नाउ, इट्स इम्पॉसिबल। Anybody true. who is in the starting days of the articleship, yeah, we beach mein, just work on that, be expert in some area. Exactly. That's true. That's 100%. I mean, it's a very, very good point now. पहले होता था कि यार आप सब सारे उसमें काम करें आपने, और आप यहाँ भी कहीं भी अप्लाई करो, कहीं भी जाओ। अब ऐसा नहीं है। अब पीपल दे एक्चुअली नीड, अब मैं बताऊँ, मेरे वीजा से पहले जो मेरी पिटिशन फाइल हुई थी उसमें मेरी पूरी टीम के नाम थे कि आई एम गोइंग टू मैनेज दीज पीपल, ठीक है, और आई एम एक्चुअली वर्किंग ऑन दिस पर्टिकुलर क्लाइंट। तो उनको वो चाहिए ही बंदा, बिकॉज अब यहाँ पर ऐसा, आई मीन आई थिंक इन यूएस ऐसा है कि जो बजट होता है, अब उसमें जो अब कोई हायर भी कर रहे होते हैं ना सीनियर पोजीशन पे, मैनेजर पोजीशन पे, इट्स रिलेटेड टू दैट एंगेजमेंट। तो उस एंगेजमेंट के लिए अगर बंदा चाहिए होने, तो वो फिर जो है ना उसी स्पेसिफिक उसका बंदा उठाते हैं जिसकी रेज्यूम उनसी से मैच कर रही हो, तो वो इस तरीके से रिक्रूटमेंट ज्यादा उनके लिए समझते हैं कि ज्यादा बेनिफिशियल है, बंदा उठाना कुछ नहीं आता। Definitely. I think it's really important to be specialized in your area. अच्छा बात कर रहे हैं थोड़ी सी पैसों के हवाले से, of course, बड़ा motive है बाहर जाने का, conversion rate देख लो फिर, it's definitely motivation. Nobody can deny that. ना मैं ना तुम ना कोई और, पैसा है तो I know states वाइज differ करेगा, वैसे भी हर स्टेट में अलग ही packages होंगे, and तो what do you think is the average for somebody जो एक senior पे आता है, maybe somebody who, I don't think somebody can come on manager level unless बहुत ही अच्छा experience है, but mostly senior level पे, what do you think? That's true. यार बिल्कुल बात करूंगा remuneration पे, same thing जब मैं move कर रहा था तो ऐसा था कि the only factor I would say a definite yes to them was remuneration, ठीक है, because बस KPMG UK थी एक जगह and they actually offered me, और फिर यहाँ से आया, मतलब तुम सोचोगे आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि मेरी इतनी सैलरी होगी, मतलब मैंने कहा था व्हाट व्हाट्स योर एक्सपेक्टेशन सैलरी, तो आई वॉज लाइक अराउंड 60 to 70 समथिंग एनुअली, के एनुअली, दैट्स व्हाट आई सेड टू देम, 60 to 70 के एनुअली। सो मुझे था कि यार, हाँ मुझे था कि, मैंने पता है क्या सोचा इन माई माइंड, व्हाट वाज के यार यूके में मिलती है 50, तो 1.3 का फैक्टर लगाओ तो 60-70 सही है, ठीक है। And funny thing is, when HR actually called me up for the like offer सबके लिए, तो she was like, oh man, okay, we accepted what you said, we are paying you 70,000, और इस तरीके से उन्होंने मुझे ऐसे बोला, and then eventually was like, yeah, I was kidding, I'm joking, we actually offered you, and you know they actually offered me around from 90 to 100, right? So 90 to 100 तक के दरमियान, अभी उसके बाद क्या हुआ कि PwC ने तो अपनी 5% सैलरी इंक्रीज कर दी, तो like touching 100,000 annually as a senior 3, ठीक है, वो एक्सपोजर पे आप 2-3-4 हज़ार कम कर लो, लेकिन 90 to 100 thousand सीनियर की है। I have a friend in KPMG as well, he's working in New York office as well, so उसकी भी यही है कि 90 to 100 for senior levels. Manager का मुझे जहाँ तक मैंने सुना है या मुझे पता है 30-40 हज़ार बढ़ जाते हैं, तो 150 तक भी मैंने सुना है कि लोगों की है, और फिर eventually फिर वो ग्रेड चलता है। Of course, of course. I think salaries are not bad. What's the taxation? मतलब I don't want to go into specific details. It's more of what can you save? जो कि again point है कि भाई आप जा रहे हो, you want to save something. Mm-hmm. So what do you think? True. On monthly basis. यहाँ tax का बहुत, मैं समझता हूँ यहाँ पे tax का बहुत बड़ा game है. लोग कहते हैं कि पाकिस्तानी जाते हैं और jersey के अंदर रह लेते हैं, ठीक है, और because jersey और New York साथ साथ है, jersey में रह लेते हैं. It's not about the jersey में रहना, तो रह रहा है उससे रह रहा है कि वो cheap है. वो इसलिए लेकिन इस 15 मिनट के रेट और लेफ्ट पे ना मेरे $400 बच रहे हैं, ठीक है,
सही है। तो इट वाज अ ह्यूज थिंग फॉर देसी पीपल कि $500 बच रहे हैं भाई, क्या हो गया। ठीक है, और आप 15 मिनट, मतलब टाइम का कोई मसला भी नहीं है, तो इधर रह लो इधर रह लो हाँ और $500। तो ये है स्टेट टैक्सेस यार, ऐसी हैं, 30% तो लेते ही हैं ये लोग आपकी जो भी होता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी 1 लाख तनख्वाह है तो आपकी टेक होम बन जाती है राउंड टचिंग 6,000। सही है, तो 1 लाख पे तकरीबन 6,000 आपकी टेक होम हो जाती है। अब वो $300-$400 इसलिए बच रहे हैं कि आप जर्जी में अपना टैक्स बचा रहे हो। ठीक है, अगर आप न्यूयॉर्क रहते हो तो वो फिर आपकी 5.5 बन जाती है, ऐसा है। बाकी अब जो जहां से देख रहे हो जस्ट अप्लाई द कन्वर्जन फैक्टर क्योंकि गेट द नंबर। आई वॉज लिविंग पहले तो चलो 1 महीना इन्होंने मुझे दिया था मैनहट्टन के अंदर, एक हाई राइज अपार्टमेंट और शशके और जबरदस्त। और उसके बाद फिर इवेंचुअली आई मूव टू न्यूयॉर्क, मतलब अंदर ब्रुकलिन की तरफ। तो फिर लेटर ऑन मुझे मेरे ही दोस्त की, उसकी सीनियर मैनेजर, इवन मेरा डायरेक्टर, ही यूज्ड टू लिव इन जर्सी जस्ट बिकॉज ऑफ दैट। सो ही वाज लाइक प्योर गोरा, बट ही वाज लाइक के यार इधर रहना है, अब डायरेक्ट डायरेक्टर लेवल पर तो ज्यादा बच रहे होंगे। दैट इज लाइक ओके आई एम मेदारो। तो मैं बिल्कुल ही बस 10 मिनट मैनहट्टन से रहता हूँ, और लेकिन जर्सी है, आउट जर्सी की बिल्कुल आउटस्कर्ट्स में। आई थिंक दैट्स हेल्पफुल। सो लेट्स टच द लाइफ इन न्यूयॉर्क विद दिस, इसके साथ ही कवर करते हैं उसको। तो लेट्स टॉक अबाउट कॉस्ट ऑफ लिविंग अ लिटिल, के एज यू सेड कि 6.5 5.5 इज समथिंग यू कैन टेक होम। एंड आई नो न्यूयॉर्क इज एक्सपेंसिव, डेफिनेटली द प्रॉपर्टी रहना वुड बी डेफिनेटली एक्सपेंसिव। You're सो right. व्हाट्स द परसेंटेज एक्सपेंस, व्हाट डू यू थिंक आउट ऑफ सैलरी के जाता होगा पूरा? यार अब देखो, तीन चार क्लास के लोग हैं। एक तो हैं जो बिल्कुल सिंगल छड़े, ठीक है, कुछ नहीं है उनके पास, ना लड़की है, बस पैसा आ रहा है और उनको याशी करनी है। तो ये एक तो ये है। एक ये लोग हैं कि जिनकी शादी हो गई है, ठीक है, और फिर एक वो क्लास आती है कि शादी और बच्चे भी हैं। ठीक है, अब इस टाइप के तीन कैटेगरीज के लोगों ने मुझे रीच किया फॉर, मतलब के क्यों लिंक्डइन के थ्रू, के यार क्या है कॉस्ट ऑफ लिविंग, आना है नहीं आना। तो मैंने बोला देखो, तुम सिंगल हो तो तुम क्या करोगे कि तुम रहोगे किसी के साथ शेयर्ड पे, ठीक है। तो अगर तुम शेयर्ड पे रहोगे तो मैक्सिमम तुम्हारे जब से $1,000 निकलेंगे लिविंग के, घर के, ठीक है, किसी के साथ रह रहे हो। क्योंकि कमरा यहाँ पर, अगर अकेले रह रहे हो, अकेला रहना है तो कमरा यहाँ पर अच्छी जगह पे आपको मिल जाता है 1,200-1,300 का, ऐसा, मतलब अगर आप चाहो कि आपको है। लेकिन पूरा अगर इंटायर यूनिट की बात कर रहे हो कि आप फैमिली के साथ रह रहे हो, तो वो आपको मिल जाता है अच्छी जगह पर। अगर आप लेना चाहो तो 2,000 तक का भी चला जाती है कहानी, 2,000-2,500 तक की चली थी, लेकिन एक अच्छा पूरा सेटअप। बाकी ग्रोसरी वगैरह तो यार एज कम्पेयर टू इतनी महंगी नहीं, हमें नहीं लगती, ठीक है। मतलब मैं तो बहामा से कंपेयर कर रहा हूँ, मैं बहामा से रहा हूँ तो वहां बहुत एक्सपेंसिव हो रही थी। तो उसके हिसाब से मैं समझता हूँ अगर हम लोग रच के भी खाते हैं ना, $500-$600 ऐसा आता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली मैं समझता हूँ आपकी कॉस्ट ऑफ लिविंग, रहना रहाना अगर करो तो मैं समझता हूँ आपकी आधी सैलरी, और जो कि यहाँ पे सही होता है कि अगर 50% ऑफ योर सैलरी आपकी लिविंग में लग रही है, दैट्स अ वेरी गुड थिंग। क्योंकि अल्टीमेटली आपके पास 2,500 या रिमेनिंग अमाउंट जो है 3,000 तक की बच रही होती है, जिसमें आप दूसरी चीजें कर लो। ओवर एंड अबव भी जाओ तो अराउंड मैं समझता हूँ कि 1,000-2,000 तो आपके बचते ही हैं। अब उन लोगों के लिए जिनको आप घर भेजना है या मामले हैं, तो वो फिर उनकी जाहिर है एक सेविंग की कटिंग है, लेकिन 2,000-2,500 आप आराम से सेव कर लेते हो वेल हाँ, मंथली। जिसको एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट्स ऑफ कोर्स दे विल बी हैविंग अ डिफरेंट लाइफस्टाइल, वो उनकी एग्जैक्टली, जिंदगी ज्यादा ही होगी। एंड वेल लेकिन आप दैट शेयरिंग पे रह रहे हो तो यू विल डेफिनेटली क्रॉस 3,000 नो, इन अदर देन बट दैट्स अ गुड सेविंग। सेविंग। अगेन वी आर नॉट अप्लाइंग एनी कन्वर्जन रेट, यू हैव टू अप्लाई बाय योरसेल्फ। ओ भाई मेरे घर पे नहीं आ जाना इट्स फाइन। सो ओके, ये हमारी बात हो गई कॉस्ट ऑफ लिविंग की। एंड आई अगेन इट्स नॉट लाइक बहुत ज्यादा सस्ता है, नॉट लाइक बहुत ज्यादा, मतलब ठीक है। यार। बट ऑब्वियसली यार आप पूरी लाइफ चेंज कर लेते हो एक जगह पे आके रह रहे होते हो, तो यार यहाँ पर तो $10 वही वाली बात है कि मतलब $10 का छोटी चीज मिलती है। आप बोलते हैं यार पाकिस्तान में तो यार ये तो 5 मिल जाती है ऐसी, मतलब अभी भी होता है टू बी ऑनेस्ट, लेकिन डेफिनेटली ये मतलब यार क्या कर सकते हैं। गुड थिंग अबाउट दिस प्लेसेस कि यार इतनी ज्यादा सैलरीज की इतनी हाई भी नहीं है और खर्चा भी इतना लो नहीं कि आपको इतना बड़ा गैप हो, दिस मच गैप एट मैक्स। या तो दैट्स ट्रू। ऐसा ही होता है यहाँ यूके में भी। सेम सेम स्टफ, प्रॉब्ली सेविंग 40-50% ऑफ योर इनकम अराउंड। ऑलराइट, एंड अबाउट समथिंग एल्स अबाउट न्यूयॉर्क लाइफ, यू नो आई नो इट्स बिग, इट्स बिग प्लेस, फेमस प्लेस ऑफ कोर्स। आई वांट टू गो देयर टू विजिट ऑफ कोर्स। श्योर मैन, एनी टाइम, सो बनाओ सीन बनाओ। एंड बट एनीथिंग टू शेयर विद पब्लिक, यू नो व्हाट दे शुड बी लुकिंग फॉरवर्ड, स्पेशली
when they want to come here, you know, let's say about food, for example, you know, ek bada concern bhi hota hai, Muslims ka hota hai especially because they want to have halal food. So, ek us pe baat kar lete hain, then just anything else. Yaar, मैं बताऊं अब मुझ पे तो ऐसा था कि मुझ पे एक आजमाइश थी जब मैं बहामाज में था बिकॉज वहां पे हलाल फूड का अवेलेबल थी असद तुम्हें अच्छे तरीके से बता देगा और हम लोग मछलियों पे गुजारा करते थे और मतलब बहुत ऐसा हमने जिंदगी गुजारी है ना कि मतलब बस लेकिन क्या करें मतलब ऑब्वियसली वो अपॉर्चुनिटी थी जो अवेल कर ली उसके कम्पेयर अगर मैं इधर आया हूँ ना तो लिटरली 3 महीनों के अंदर मैंने तकरीबन पूरी दुनिया के खाने खा लिए हैं इन टर्म्स ऑफ अरबिक इन टर्म्स ऑफ पाकिस्तानी यू नो इंडियन बांग्लादेशी यू नो सारे हर किस्म का हलाल फूड यहाँ अवेलेबल है हर किस्म का ग्रोसरी अवेलेबल है रूह अफजा से लेकर पाटोला से लेकर यू नेम इट ठीक है जो पाकिस्तान की ग्रोसरीज में आपके घर में मिल रहा है ना वो यहाँ पर भी मिल रहा है ना दुनिया की एक चीज जो है ना पाकिस्तान की हर जगह पे दुनिया में शान का मसाला शान का मसाला और आजकल तो रूह अफजा भी बहुत चल रहा है यार भाई KNN's की यहाँ पे अपनी वो है और KNN's भी यहाँ मिल रहा है मतलब अपनी फैक्ट्री और KNN's भी सो यू नेम इट मतलब ऑब्वियसली अब इतने लोग इतने टाइम से लोग रह रहे हैं हमें तो नहीं आइडिया था ब्रुकलिन के अंदर देयर इज अ प्लेस कूनी आइलैंड एक पूरी रोड है उसमें लिटरली वो पूरी की पूरी पाकिस्तानी होती है मतलब इन अ सेंस के वहां पे दर्जी की दुकान है वहां सलून है वहां रियल एस्टेट है वहां उनकी बेकरियां हैं ऐसी मतलब इस टाइप की चीजें सो इट्स वेरी वेरी मच डाइवर्सिफाइड कल्चर हियर तो मैनहट्टन में रहते हो तो इट्स काइंड ऑफ बिट फास्ट जिन लड़कों को उतने लोगों को होता है यार बहुत तेज चल रही जिंदगी मैंने एक महीना गुजारा वहां पे हाई राइज बिल्डिंग उन्होंने मुझे दिया था और लाइक आई वाज ओवरवेल्म्ड कि इतना तेज हो रहा था ना सब कुछ कि मैंने ये क्या हो रहा है यार तो लेकिन अगर आप थोड़ा सा आउटस्कर्ट्स में रहते हो इतना भी नहीं कि मैनहट्टन से 15-20 मिनट तो एक अच्छा आपको लगता है यार चलो यहाँ पे सुकून है ऑफिस के लिए जाना है और फिर आप वापस आ जाते हो तो इट्स वेरी मतलब मैं समझता हूँ कि ऑब्वियसली फिर न्यूयॉर्क यार हर किस्म की चीज यहाँ हो रही है फिर एक्चुअली न्यूयॉर्क का मसला नहीं है यूएस में आप आ गए तो आप कहीं पे भी फिर दूसरी स्टेट्स घूमने चले गए एंड इट्स वेरी ह्यूज कि आप वीकेंड पे निकल जाओ वेस्ट कोस्ट चले जाओ इधर चले जाओ ड्राइव्स कर लो ये सब चीजें तो इट्स वेरी गुड और मतलब हलाल फूड की अवेलेबिलिटी हर जगह है और इट्स वेरी गुड लाइफ टू बी ऑनेस्ट इन टर्म्स ऑफ हर चीज मस्जिदें हैं यार मतलब मस्जिद है मंदिर है ऑर्थोडॉक्स के ज्यूज के वो हैं क्रिश्चियन के चर्चेस तो ऑब्वियसली लेकिन आप बस गूगल पे लिखो आपको होगा कि सराउंडिंग में 2-3 मस्जिदें मिल जाएंगी एक आध मंदिर मिल जाएगा एक आध आपको मस्जिदें मिल जाएंगी New York. के वहां पे क्या सीन है यू वांट टू हैव अ कार या आपको आई नो सबवेज वगैरह हैं न्यूयॉर्क में बट हाउ फिजिबल इज इट यार ऐसा है कि गाड़ी अगर आप न्यूयॉर्क के अब तीन चीजें हैं एक तो मैनहट्टन है ठीक है वो जो मैनहट्टन का एरिया है जो कि उनका पूरा का जिसमें ऑफिसेज हैं चीजें हैं जो कि तुम्हें हर मूवीज में दिखता होगा स्पाइडरमैन से लेकर जहां पे दिखा वो मैनहट्टन ठीक है उसके अंदर गाड़ी लेके घूमोगे तो एक आखिर निकलते वक्त जो है ना गाड़ी वापस रखवानी पड़ेगी तुम्हें या बेच के पैसे देने पड़ेंगे ठीक है क्योंकि पार्किंग्स बहुत महंगी हैं यू नो घंटे घंटे की पार्किंग्स बहुत महंगी हैं तो मैनहट्टन में गाड़ी लेके ऐसे आना कि भाई तू खुदकुशी करने जब आ रहा हो ना तो मैनहट्टन में गाड़ी लेके आ जा ठीक है लेकिन अगर आप जर्जी पे इस तरफ रहते हो या न्यूयॉर्क में इस तरफ रहते हो जहाँ ब्रुकलिन है क्वींस है तो हाँ गाड़ी मतलब अगर आप बाद में ले लेते हो जरूरत नहीं है क्योंकि चैनल बहुत अच्छा है सबवेज का उसका आप सबवेज जाओ 2.75 लगते हैं न्यूयॉर्क की साइड बात कर रहा हूँ मैं दोनों कवर कर दूंगा लेकिन न्यूयॉर्क में ये के सबवेज हैं मैं जब न्यूयॉर्क में जाता था ब्रुकलिन में एक ट्रेन को करता था सीधा ऑफिस के दरवाजे पे और फिर अगली ट्रेन से वापस और वो 24 आवर्स चल रहा होता है फर्म्स की पॉलिसीज भी अच्छी हैं बिजी सीजन में सारा ऊबर वगैरह रिमबर्स हो जाती है कार्ड मिला हुआ है हमें उसका तो वो उसका भी वो इशू नहीं होता लेकिन ये कि हाँ न्यूयॉर्क में हो तो क्या कहते हैं ट्रेन इज द बेस्ट सबवे इज द बेस्ट गाड़ी की जरूरत अब होती है आप थोड़ा सा और आप पीछे चले जाते हो ना तो आपको होता है कि आसपास की चीजों में जाना है ग्रोसरी लेनी है जिम जाना है इधर उधर करना है या फैमिली है कुछ भी है तो आप एक गाड़ी ले लेते हो और गाड़ी फिर निकालना दायरा लीजिंग या फाइनेंसिंग पे बहुत यहाँ पे इजी है ऐसा नहीं है 400-500 जाते हैं एक, एक, एक से एक गाड़ी निकलवा लो तो अब जर्सी की साइड पे बात करें तो जर्सी में लाइट ट्रेल्स चलती हैं
और बसेस चलती हैं, ठीक है। जर्सी के अंदर बसेस का नेटवर्क बहुत स्ट्रांग है, सबवे ऐसा नहीं, यहाँ पे लाइट रेल चलती है सीधी सीधी, मतलब अगर आप उसे करीब रहते हो तो आप एक कोने से दूसरे कोने पहुंच जाते हो, लेकिन बसेस चलती हैं जर्सी में और उनका बहुत अच्छा नेटवर्क है और बहुत जबरदस्त बसेस होती हैं। तो आप एक बस में, मैं अभी यहाँ से बस लूँ तो मैं 15 मिनट में अपने ऑफिस पे हूँगा मैनहट्टन पे। तो ये डिफरेंस है न्यूयॉर्क का और इसका। बाकी मैनहट्टन में पूरा जाल बिछा हुआ है सबवे का हर तरफ, तो सबवे इज द बेस्ट। आई गेस सो एंड आई थिंक मैं एक दोस्त से बात कर रहा था, ही इज इन मिशिगन. वहाँ पे बोलता है गाड़ी नहीं है तो फिर आप यू कांट मूव बिकॉज That's what I'm saying. दिस ह्यूमन Exactly. कनेक्टेड. हर अपर स्टेट्स के अंदर या ऐसी स्टेट्स के अंदर जहाँ पे इस तरीके का मामला है, वहां पे गाड़ी इज नेसेसरी। इवन जर्सी में भी जहाँ मैं रह रहा हूँ, अब मुझे गाड़ी की जरूरत कभी कभार, मुझे मैनहट्टन नहीं जाना, इंटरनली घूमना है, तो मैं बस का वेट करूँ, मैं गाड़ी निकालू और मैं चला जाऊँ। यहाँ पे पार्किंग, टैक्सेस, चीजें बहुत कम है एज कम्पेयर टू कि तुम मैनहट्टन में जाते हो या तुम न्यूयॉर्क में जाते हो। लेकिन वैसे लिटरली दैट्स आई मतलब पर्सनली मैं बोलता हूँ कि जिसको इतना वो नहीं है तो वो बहुत आराम से यहाँ के ट्रांसपोर्ट कर सकता है विदाउट अ कार इस नो दैट्स गुड एरिया गुड नो. एंड समबडी यू नो एक अगर आपका ये फैक्टर था यूएस या यूके सो इट्स प्रीटी मच सेम. लंदन न्यूयॉर्क में। फुल यहाँ पे अंडरग्राउंड मेट्रो पीएफएल ये वो है सब कुछ वहाँ पे सबवे बोलते हैं. द नेम्स आर हाँ डिफरेंट थिंग्स आर सेम तो प्रीटी मच नहीं, सेम. अंडरग्राउंड से ज्यादा बेहतर है, मैं अंडरग्राउंड में ट्रेवल किया, यहाँ सबवे का यस बहुत बुरा हाल है। ओके. एंड आपका जो है बाकी शहर जो है यूके के दे हैव बेटर बसेस सिस्टम या ट्रेम्स वगैरह हैं वहाँ पे राइट लाइट रेल्स एंड देन बस अगेन सो इट्स प्रीटी मच सेम. ऑलराइट लास्ट बात करेंगे एंड देन वी विल ट्राई टू कंक्लूड. तो वर्क लाइफ एंड देन फ्लेक्सिबिलिटी इन द एक चीज मैं हमेशा बोलता हूँ क्या तो मेरा परसेप्शन है मे बी आई हैव सीन पीपल क्या भाई यूरोपियंस जो है ना बिल्कुल जो फर्म्स की बात नहीं करेगी. ठीक है काम खत्म 5 बजे लैपटॉप बंद गायब. यूके वाला है भाई ठीक है काम कर रहा है दिख रहा है. यूएस वाला काम ही कर रहा है और बाकी कुछ नहीं कर रहा. ये मेरा परसेप्शन भी है और मैंने बहुत फील भी किया है लोगों को व्हेन वी वर्क विद द यूएस गाइस. यार मेरी स्टोरी तुम देखते होगे, मैं तो अय्याशी कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ देखो दैट्स डिफरेंट. मैं और ऐसा नहीं है कि मैं काम नहीं कर रहा, ठीक है। लेकिन अब सीन क्या है, मैं समझता हूँ जो मैंने यहाँ पे इन लोगों को फील किया, अमेरिकन की जो मेथोडोलॉजी है यहाँ पे लोगों की काम करने की, वो ऐसी है कि वो अपनी लाइफ से ब्लेंड इन है, समझ रहे हो। दे विल गिव यू 100% फ्लेक्सिबिलिटी फॉर वट एवर यू वॉन्ट टू डू, ठीक है। लेकिन जो एक चीज जो मैंने शुरू में बहुत लैक की, मतलब मुझे रिव्यूज में ये मिली, जो कि हम लोग के अंदर नहीं है, एज अ देसी पीपल वी जस्ट डोंट शेयर व्हाट वी आर गोइंग टू डू नेक्स्ट, ठीक है। इन लोग का ये होता है कि ये बोलते हैं कम्युनिकेट, जस्ट टेल अस कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तुम 1 घंटे के लिए आउट हो, तुम 2 घंटे के लिए आउट हो, वी डोंट केयर, जस्ट लेट अस नो। तो आई थिंक कम्युनिकेशन इज द की, जिससे बंदा फ्लेक्सिबल भी हो जाता है, जिससे बंदा काम भी करता है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरी डेडलाइंस हैं, अब भाई देखो ये तो बात फैक्चुअल है कि जो डेडलाइन, फॉर एग्जाम्पल आई एम अनलिस्टेड क्लाइंट, तो मैं पूरे साल मेरी डेडलाइंस रहेंगी, ऐसा नहीं है कि 3 महीने मेरी डिसीजन चला और मैंने फाइलिंग की उनकी जो कंसोलिडेटेड एंटिटी की और फिर मैं फ्री हो गया, नहीं। फिर इनकी क्वार्टरली फाइलिंग्स होती हैं एसईसी की, फिर इनके दूसरे ऑडिट चल रहे होते हैं, तो वो कंटिन्यू चलता है। तो ये पेस ऐसा नहीं होता और इधर ऑडिट लाइफ में कि हम बोलते हैं 4 महीने काम कर लिए फिर 6 महीने याशी, जैसा हमारा यूजली एक माहौल होता है, ये नहीं है। थ्रू आउट पूरा साल आपका काम होता है, ऊपर नीचे हो रहा होता है कि फॉर एग्जाम्पल 3 वर्क वीक्स आपका ज्यादा काम नहीं है, 2 वीक्स आपका ज्यादा काम है, और डेडलाइन आपसे, फॉर एग्जाम्पल अभी मेरे क्वार्टरली फाइलिंग हुई है कल, ठीक है। तो अब वो लास्ट वीक मेरा बिजी था, जो मुझे पता था कि यार डिलीवर करना, तो उससे पहले 2 वीक्स आई वॉज वेरी फ्लेक्सिबल, घूम रहा हूँ, मस्ती कर रहा हूँ, जा रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। तो आई वुड से कि आई वुड, और यहाँ पे मुझे जो टीम मिली है वो ऐसा है कि दे वुड जस्ट लाइक दे जस्ट आस्क मी कि भाई यार आप अगर आपको जाना है फॉर एग्जाम्पल फ्राइडे प्रेयर्स पे जाना है, या फॉर एग्जाम्पल मंडे को हमारी ईद थी, ठीक है। अब ईद में अब वो लोग 9 बजे मीटिंग में यार इंतजार कर रहे हैं, मैं बोलूँ यार मुझे तो ईद के लिए जाना है, तो मैंने लिटरली कम्युनिकेट लिया कि यार 2-3 घंटे आउट होगा लेकिन कवर कर दूंगा बात, और फिर मैं जाके अपना सारा सेटअप करवा के आ गया। तो एंड दे वुड लव इट कि यार कोई मसला नहीं है तुम जाओ, लेकिन बस आई थिंक द ओनली थिंग दे वांट्स इज कि जस्ट टू कम्युनिकेट यहाँ के कल्चर के हिसाब से। और हाँ काम तो है, काम ऐसा नहीं होगा कि आप बोलोगे हाँ भाई 2 महीने चिलेंगे, चिलिंग वाला आई सीन है। थिंक ये जो परसेप्शन है ना खैर परसेप्शन तो नहीं है लेकिन हमारा जो वर्क कल्चर है या वहाँ यू शुड नॉट एक्सपेक्ट कि यहाँ पे होगा. इट्स नॉट लाइक देर इज नो देर इज अ बिजी सीजन और देर इज नो बिजी सीजन. बेसिकली इट्स जस्ट
ongoing, इट्स योर अभी खत्म नहीं जॉब, हुआ। आई मीन बिजनेस इज नॉन बिजनेस, कुछ नहीं होता, इट्स योर जॉब। आई थिंक व्हाट व्हाट आई वुड से ना, कि जब आप इवैल्यूएशन का काम कर रहे होते होते फेंग यू शिट, ठीक है, अब 10,000 के बाद 3 महीने के बाद आप बोलते हो अब तो भाई ऐसी की तैसी मेरी अय्याशी शुरू, उस टाइम ये चलो मान लिया, अभी दे आर पेइंग यू द सेम थिंग थ्रू आउट द ईयर, सो ऑब्वियसली दे वुड एक्सपेक्ट यू टू वर्क इट। तो ऐसा है, मतलब 9 to 8, 9 to 5 जैसे होता है, तो वो तो यार काम आप कहीं पे भी करो करना पड़ता है, उसके बाद ऐसा नहीं हुआ बिजी सीजन के बाद 3-4 महीने के मैं 12-12, 1-1 बजे तक काम कर रहा हूँ, लेकिन बस ये होता है कि फोन पे होता है तो मैं बस थोड़ी और थोड़ा सा डिमांडिंग है यहाँ पे, मैं बोलूंगा अमेरिकन के इन टर्म्स ऑफ वर्क, यार अगर कभी कुछ अर्जेंट आ गई तो आप कुछ भी हो तो आप रिप्लाई करो, आप बताओ, आप ये नहीं करोगे आपने बंद कर दिया तो यू आर आउट ऑफ द गेम, ठीक है, तो पिंग आ रही है, मैसेज आ रहा है, तो जस्ट लेट देम नो कि तुम क्या हो या बता दो, कोई पूछे तो भाई अगर बंदा बाद में काम करना चाह रहा है तो उसको हेल्प हो जाएगी, वो कुछ और कवर अप कर ले, ये नहीं करना कि आई मीन इफ यू लॉग्ड ऑफ एट 5 तो बस आप बोल लो भाई खत्म, आपको या मैं नहीं जानता, क्योंकि मेरा होता है मेरे डायरेक्टर मुझे रात के मतलब 8-9 बजे भी कॉल करता है, यार उमेर क्या है और क्या नहीं है, तो आई वुड लाइक हाँ कोई मसला नहीं बता देता हूँ, या कोई बात है कोई चीज है, या मैं कल देखता हूँ या कुछ भी ऐसा, तो ऑल दे वॉन्टेड, आई थिंक दिस इज अ हैक आई वुड से, कि काम और लाइफ को आप ऐसे इस तरीके से लेके चलो कि उनको ही मसला ना हो और आपकी लाइफ भी सही से चल रही हो, It's दैट्स व्हाट आई quite डिड। quite demanding, I know. In US, life and work are quite interlinked most of the times. And That's true. इसलिए I think UK is, and personally जो मैंने दोस्तों से बात भी की and I feel के it's very much balanced के यहाँ पे आपको शाम को बोलते भी नहीं है and अगर बोलते हैं तो the other person actually responds, मतलब दोनों तरफ से ना वो एक है कि भाई एक दूसरे की वो है कि भाई आफ्टर वर्क जो लाइफ है ना उसको डिस्टर्ब ना किया जाए अनलेस कोई बहुत ही अर्जेंट चीज़ हो हाँ तो ये यहाँ पे है थोड़ा मामला, हाँ मैं थोड़ा स्लाइवुड सी से, ये तुम सही कह रहे हो, ये वाला मामला है एक्चुअली, जब आप यहाँ पे 1-1.5 साल गुजार लेते हो ना, आपको पता है कि यार दिस इज द पार्ट ऑफ द गेम, हर बंदे, मैं क्योंकि अब जब मैं अपने इस एंगेजमेंट को ओन कर लूंगा ना जब, तो मैं समझता हूँ कि मुझे कोई मसला भी नहीं होगा बताने में, समझ रहे हो कि यार सही है ना, मतलब क्या हो गया, 1 मिनट की बात ही कर ली, क्या हो गया, कोई मसला थोड़ी है, यही है मेरी, मेरा ही क्लाइंट है, समझ रहे हो, मतलब मैं लीड कर रहा हूँ मेरी चीज है, तो अगर आप उसको ओन, ये चाहते यही है कि आप उस चीज को ओन ऐसे कर लो कि तुम्हें मसला ना हो और उनका काम चलता रहे और आप भी खुश हो, बेसिकली मतलब बेबी लाइक दैट एग्जैक्टली या दे जस्ट वांट अस टू ट्रीट दैट थिंग एज योर बेबी, दैट्स ट्रू, दैट्स 100%। यहाँ पे आके ना ये वर्ड सीखने बहुत मिले हैं लाइक समटाइम्स स्पेसिफिक सिचुएशंस जस्ट हैव टू थिंक्स एंड या दैट्स बोला दैट्स द ओनली बेबी हु इज एक्चुअली पेइंग यू, सो आई इट लाइक ओके या ब्रैंडन दैट्स राइट। ओके दैट्स फाइन ओके आई थिंक दैट्स प्रीटी मच वी ऑल वी वांट टू कवर अच्छी खासी बड़ी वीडियो ऑलरेडी हो चुकी होगी बट डेफिनेटली एनीबडी हु इज लुकिंग टू कम एवरीथिंग वी टॉक इज रियली रियली हेल्पफुल एंड आपको पूरी पूरी गाइडेंस मिलेगी इससे एंड एनीथिंग एल्स यू वांट टू कवर जस्ट जस्ट बिफोर क्लोजर आई वुड से यार के लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ढेर सारा नहीं, आई मीन आई वुड से आई ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज टू यू यार, मतलब कोई नहीं था और तुम्हारे पास इतना इनोवेटिव आइडिया आया, आई वुड से आप सब देख के बोल रहे हैं अभी यार हम भी करना चाहिए था ये, लेकिन ऑब्वियसली इट विल टेक योर टाइम एंड इट विल ऑब्वियसली, इसके लिए एक मोटिवेशन होती है जो बंदा को ड्राइव करती है उस पे, एंड इट्स वेरी गुड, मतलब मेरे पास मतलब ऐसा था कि मुझे कुछ बताना था तो मेरे पास सिर्फ तुम्हारा नाम आया, ऑब्वियसली मेरे पास कोई नहीं था कि यार मैं किस तरीके से वो करूँ, और जाहिर है आप, लेकिन सो ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज टू यू यार, मतलब व्हाट आर यू डूइंग, या लाइक It's सब्सक्राइब definitely, definitely journey. I mean, it's almost 8 to 9 months now. This journey takes time, takes efforts. Like it, I like it. हाँ एंड में बस तुम जो है ना ऐसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें yeah. और ढेर सारा प्यार yeah. दें, या मैन लाइक बहुत जबरदस्त, आई मीन ऑब्वियसली ये तुम्हारा टाइम है यार जो तुम एक्स्ट्रा दे रहे हो इस चीज को, इट्स इज वेरी ग्रेट, इट्स इज वेरी कमेंडेबल। Thank you so much.